दोस्तों, खांसी का शरबत बनकर तैयार हो चुका है। सभी तरह की खांसी, सूखी खांसी, बलगमी खांसी और सीने में जकड़न, सांस की तंगी, फेफड़ों की प्रॉब्लम और बहुत ज़्यादा बलगम बनना, सूखी या तर किसी भी तरह की खांसी की अगर शिकायत है तो इसको इस्तेमाल किया जाएगा। थोड़े से गुनगुने पानी में मिला के, इसकी मात्रा उम्र के हिसाब से रहेगी। दिन में 2 बार, 3 बार, 4 बार तक इसको ले सकते हैं। इसको पीने पे 10-20 मिनट में खांसी कंट्रोल में आ जाएगी। अभी हम इसको फ़िल्टर करेंगे। अभी ये पक कर कंप्लीट हो जाएगी। ठंडी करके इसको फ़िल्टर करेंगे, फिर बोतलों में भरेंगे।